Dear students, in the further lecture of our aromatic compounds, we will now be dealing with the electrophilic substitution reaction of aromatic compounds. In the last lectures, we have seen about aromatic compounds and Uccle's rule that governs whether to know whether the compound is a aromatic or non-aromatic or anti-aromatic. In our last lecture, we had seen about the three categories of compounds: one, an aromatic compound which obeys the Uccle's rule, or which has 4n plus 2 pi electrons, it is planar and it is conjugated system, a cyclic conjugated system. Then we call it as an aromatic system. Second, we had seen about the non-aromatic systems, that is those which do not follow the Uccle's rule. And the third category we had seen about the anti-aromatic compounds, which generally have 4n pi electrons in their system. They are cyclic, planar, conjugated systems, but they have 4n pi electrons, so they are less stable than non-aromatic compounds, while aromatic compounds are more stable than non-aromatic compounds, or more stable than their corresponding acyclic unsaturated compounds. Now we will see about the reactions of aromatic compounds. In this particularly, we will see about the electrophilic substitution reactions. But before doing learning about the reaction, first let us see what are the different aspects of reactions that are there. Let us first see about the Heymann's postulate in this lecture and about different aspects of reactions. Heymann's postulate describes the geometric structure of transition state in an organic reaction. Whenever we study about a reaction, reaction has three components. First is a reactant is there. Second is product that is formed from reactant, but in between this reactant and product, there is a transition state is also present. When we plot this curve of reaction going from a reactant to product, this curve we call it as a reaction progression curve, where in the y-axis we have energy coordinate, that is the changes in energy that are required when a reactant is getting converted to product, that are plotted on the y-axis, while on x-axis we plot the progress of the reaction, how the reaction is progressing from reactant to product. That progress of reaction we call it as reaction coordinate. हमारा reaction coordinate जो होता है वो reaction coordinate हमें बताता है कि reaction कैसे proceed कर रहा है. Reactant से product में हम जाते हैं तो क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं रिएक्टेंट के स्ट्रक्चर में, और वो कैसे प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है. ये जो चीजें होती हैं, ये जो स्टेप्स होती हैं जो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में बनाती हैं, इन स्टेप्स को हम यहाँ पे बनाते हैं एक्स एक्सिस में, एंड दैट उस एक्स एक्सिस को हम बोलते हैं रिएक्शन कोऑर्डिनेट. सो दिस विल बी अवर रिएक्शन कोऑर्डिनेट फ्रॉम रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट, एंड इन बिटवीन रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट देयर इज अ ट्रांजिशन स्टेट विच इज हाई एनर्जी स्टेट. It is having higher energy and it is having a transient existence. Transient existence means its existence is very small amount. Its existence is for a very small amount of time. So यहाँ पे transition state जैसे ही बनता है वो either reactant में वापस convert हो जाता है या फिर product में convert हो जाता है. Means यहाँ से जब reactant की हम energy बढ़ाते हैं तो ये जाता है transition state की तरफ में, एंड ट्रांजिशन स्टेट में पहुंचने के बाद इसके पास दो चॉइस होती है, एक तो वापस रिएक्टेंट की तरफ आ जाए या फिर थोड़ा सा आगे बढ़ करके प्रोडक्ट की तरफ में कन्वर्ट हो जाएगा. सो इट विल कम डाउन टू प्रोडक्ट. लेकिन जो इसका यहाँ पे स्टे जो स्टे होता है इस हाईएस्ट पीक पर जो स्टे होता है वो बहुत ही कम समय के लिए होता है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं इट हैज अ ट्रांजिएंट एग्जिस्टेंस. सो ये ट्रांजिएंट एग्जिस्टेंस होने की वजह से इसका स्ट्रक्चर मिलना बहुत मुश्किल होता है. We cannot track its structure, so we cannot track the transition state. और जब track नहीं कर सकते हैं तो हम उसका structure पता नहीं कर सकते हैं. So इसके लिए यहाँ पे structure उसका पता करना बहुत जरूरी होता है. और जो Heymann's postulate है, ये Heymann's postulate helps in describing the geometric structure of transition state in an organic reaction. That is why this is very important whenever we are studying about reaction mechanisms. जब भी हम रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ते हैं या जब रिएक्शन किस तरह से आगे बढ़ रहा है ये जब हम पढ़ते हैं तो इसके लिए हमें ये हेमंट पोस्टुलेट जरूरी होता है, बिकॉज हेमंट पोस्टुलेट हमें ट्रांजिशन स्टेट के स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी देता है.
So that is why this Heman's postulate is important to learn before learning any reaction mechanism. Heman's postulate states that if two states, for example, a transition state and an unstable intermediate, like for example, if this is our reaction coordinate, we have energy over here and we have a reaction coordinate on the x-axis. If this is our reactant, it proceeds to a transition state, then to an intermediate. If it is going through an intermediate and then again a second transition state, and then comes back to a product. So if this is the reaction coordinate, then what happens? What Heman's postulate states that if two states, for example, this transition state and this intermediate, have nearly same energy. If these two are very near in their energy, then their structure will also be similar. Heman's postulate का कहना है कि जो दो states होते हैं reaction के, वो दो states का अगर energy आजू बाजू में है या energy similar है, then उनका जो structure होता है वो भी similar होता है. अगर उनका energy में ज्यादा difference नहीं है तो उनके structure में भी ज्यादा difference नहीं होगा. अगर एनर्जी में ज्यादा डिफरेंस होता है तो स्ट्रक्चर में भी ज्यादा डिफरेंस होगा. एनर्जी में कम डिफरेंस होगा तो उसके स्ट्रक्चर में भी कम डिफरेंस होगा. सो वी कैन फाइंड आउट द एप्रोक्सीमेट स्ट्रक्चर ऑफ ट्रांजिशन स्टेट फ्रॉम द एनर्जी ऑफ द नियर बाय स्टेट. नियर बाय एनर्जी स्टेट जो होगा उसका स्ट्रक्चर से हमें ट्रांजिशन स्टेट के स्ट्रक्चर के बारे में पता चल सकता है. दैट इज व्हाट हेमंट्स पोस्टुलेट स्टेट्स. नाउ दिस रिएक्शन कोऑर्डिनेट और रिएक्शंस कैन बी क्लासिफाइड इनटू three different categories. One is where the reactant is very near to the transition state. If reactant ka jo energy hota hai wo transition state ke just nazdeek hota hai, and intermediate ya fir product ka energy bahut zyada different hota hai transition state se. So that becomes our case A, or we call it as a early transition state. Isme reactant ka energy aur transition state ka energy में ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है, इसलिए जो यहाँ से यहाँ का जो एनर्जी लगता है, दिस एनर्जी वी कॉल इट एज एक्टिवेशन एनर्जी. तो ये कम रहेगा बिकॉज डिफरेंस इन एनर्जी बिटवीन रिएक्टेंट एंड ट्रांजिशन स्टेट इज स्मॉल. सो इट्स एक्टिवेशन एनर्जी विल बी स्मॉल. एक्टिवेशन एनर्जी कम है तो रिएक्टेंट ट्रांजिशन स्टेट में फटाफट चला जाता है. सो हमारा ट्रांजिशन स्टेट जल्दी आ जाता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं अर्ली ट्रांजिशन स्टेट. दूसरा होता है कि जिसमें कि रिएक्टेंट का एनर्जी और प्रोडक्ट का एनर्जी ट्रांजिशन स्टेट के एनर्जी से बहुत ज्यादा डिफरेंस करते हैं. दोनों ही रिएक्टेंट का और इंटरमीडिएट या प्रोडक्ट का एनर्जी ट्रांजिशन स्टेट के एनर्जी से काफी ज्यादा डिफरेंस होता है, एंड दैट इज व्हाई देयर विल बी अ लार्जर डिफरेंस इन स्ट्रक्चर्स ऑफ दैट. सो दिस विल बी एन इंटरमीडिएट ट्रांजिशन स्टेट, और वी कॉल इट एज अ नॉर्मल ट्रांजिशन स्टेट. तीसरा होता है कि जिसमें कि प्रोडक्ट या इंटरमीडिएट का एनर्जी ट्रांजिशन स्टेट के एनर्जी के नजदीक होता है, जिसमें कि प्रोडक्ट या फिर इंटरमीडिएट का एनर्जी ट्रांजिशन स्टेट के एनर्जी से कम डिफरेंस में होता है, और रिएक्टेंट का एनर्जी और ट्रांजिशन स्टेट का एनर्जी में काफी ज्यादा डिफरेंस होता है. सो इनका जो एनर्जी डिफरेंस इंटरमीडिएट या प्रोडक्ट का एनर्जी डिफरेंस ट्रांजिशन स्टेट से कम होने की वजह से ये ट्रांजिशन स्टेट में लेट आता है, बिकॉज की हमें रिएक्टेंट से ट्रांजिशन स्टेट में पहुंचने में बहुत ज्यादा एनर्जी देनी पड़ती है, बिकॉज इट्स एक्टिवेशन एनर्जी इज क्वाइट लार्ज, एंड सो वी नीड टू एक्वायर और द मॉलिक्यूल्स और रिएक्टेंट मॉलिक्यूल नीड टू एक्वायर लार्ज अमाउंट ऑफ एक्टिवेशन एनर्जी. सो रिएक्शन बिकम्स स्लो, एंड हेंस द ट्रांजिशन स्टेट इज अचीव्ड लिटिल लेटर इन द रिएक्शन. लेट ट्रांजिशन स्टेट वहां पे बनता है, इसके लिए हम इसको बोलते हैं लेट ट्रांजिशन स्टेट, बिकॉज ये काफी लेट बनता है, बिकॉज की इसका जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो काफी ज्यादा होता है. सो दिस इज आवर लेट ट्रांजिशन स्टेट केस सी. केस ए इज ऑफ ए अर्ली ट्रांजिशन स्टेट, एंड केस बी विल बी एन इंटरमीडिएट ट्रांजिशन स्टेट. सो दिस थ्री स्टेट्स दैट वी कैन से द अर्ली ट्रांजिशन स्टेट जो होता है दैट इज जनरली एन एग्जाम्पल ऑफ एन एक्सोथर्मिक रिएक्शन, बिकॉज यहाँ पे जब भी ये ट्रांजिशन स्टेट बनता है इससे जो प्रोडक्ट का जो डिफरेंस होता है एनर्जी, दिस डिफरेंस ऑफ एनर्जी इज गिवन आउट. सो ओवरऑल यहाँ से रिएक्टेंट से जो प्रोडक्ट का है ये दिस एनर्जी इज अवर डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन. ये डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन या फिर डेल्टा एच ऑफ रिएक्शन. डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन जो होता है ये फ्री एनर्जी ऑफ रिएक्शन काफी ज्यादा होता है,
तो ये एनर्जी देता है, रिएक्शन में एनर्जी एमिट होता है, तो इट इज अ एक्सोथर्मिक रिएक्शन एंड इट हैज अ लेस एक्टिवेशन एनर्जी. स्ट्रक्चर ऑफ ट्रांजिशन स्टेट रिजेंबल्स द स्ट्रक्चर ऑफ रिएक्टेंट बिकॉज इन केस में डिफरेंस कम होता है दोनों में. सो अकॉर्डिंग टू हेमंत पोस्टुलेट ट्रांजिशन स्टेट का जो स्ट्रक्चर होगा वो रिएक्टेंट के स्ट्रक्चर के नजदीक होगा, सिमिलर टू द रिएक्टेंट स्ट्रक्चर. केस सी फर्स्ट हम लेते हैं, दैट इज ऑफ ए लेट ट्रांजिशन स्टेट. ये एग्जाम्पल होता है एंडोथर्मिक रिएक्शन का. इसमें क्या होता है कि हमें एनर्जी जो हम प्रोवाइड करते हैं एक्टिवेशन एनर्जी, उससे यहाँ पे लिबरेट जो होता है एनर्जी ट्रांजिशन स्टेट से प्रोडक्ट में जाने में वो कम होता है. सो ओवरऑल देयर इज अ एब्जॉर्बेंस ऑफ एनर्जी व्हेन वी गो फ्रॉम रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट. जब हम जाते हैं तो देयर इज अ एब्जॉर्बेंस ऑफ एनर्जी, एनर्जी इज गेटिंग एब्जॉर्ब्ड बाय द प्रोडक्ट मॉलिक्यूल व्हेन इट आर दे आर कन्वर्टेड फ्रॉम रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट. सो ओवरऑल इन द रिएक्शन और ड्यूरिंग द रिएक्शन देयर विल बी अ एब्जॉर्बेंस ऑफ एनर्जी. Absorbance of energy, then the reaction is called as an endothermic reaction, and it has a quite high activation energy. Endothermic reactions generally में हमारे high activation energy वाले होते हैं, so these reactions are quite they require a quite large amount of activation energy. Transition state का इसका जो structure होता है, ये intermediate या product के नजदीक होता है. इसके लिए इनका जो structure होगा वो intermediate या प्रोडक्ट के रिजेंबल में होगा. इट विल रिजेंबल द स्ट्रक्चर ऑफ इंटरमीडिएट और प्रोडक्ट. केस बी जो होता है इसमें एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट या फिर एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट या इंटरमीडिएट दोनों का डिफरेंस काफी ज्यादा होता है. द एनर्जी ऑफ ट्रांजिशन स्टेट इज मच हायर देन द एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट. हेंस द स्ट्रक्चर ऑफ ट्रांजिशन स्टेट डज नॉट रिजेंबल either the structure of reactant or of the product. So it will be difficult to find out the structure of transition state in case B. But we can find out the structure of transition state, approximate structure of transition state in case A as well as in case C. So Hewitt's postulate can help us in finding out the structure of transition states in case A, that is endothermic reactions, as well as in case C, that is endothermic reactions. तो इन केसेस बोथ एक्सोथर्मिक एज वेल एज एंडोथर्मिक रिएक्शंस में हमारा ट्रांजिशन स्टेट का स्ट्रक्चर फाइंड आउट करने के लिए हम हेमंत पोस्टुलेट का हेल्प ले सकते हैं यहाँ पे. सो दिस वाज अबाउट द हेमंत पोस्टुलेट. वी विल सी अबाउट द मैकेनिज्म्स ऑफ इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस इन एरोमेटिक रिएक्शंस इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू.